मेरी नज़रें जहाँ तक जा रही है मुझे भिन्न भिन्न प्रकार के लोग यहाँ दिख रहे हैं। भिन्न भिन्न का मतलब है वेरियस जनरेशंस। जनरेशंस मिलेनियल्स, बूमर्स, जेनजीज, या अगर मैं कहूँ हमारे लैंग्वेज में 60s, 70s, 90s। जनरेशन कोई भी हो, एक चीज़ हम सब में बहुत कॉमन है। वो चीज़ जिसे आज भी जब हम याद करते हैं तो हंसते हैं, मुस्कुराते हैं, पर हाँ थोड़े संजीदा जरूर हो जाते हैं। एनी गेसेस? एक चीज़ जो हम सब में कॉमन है, दैट्स आवर चाइल्डहुड, हमारा बचपन। बचपन से हम ये सोचते आए कि काश हम बड़े हो जाते, यार हम बड़े कब होंगे। अब आज जब बड़े हो गए तो सोचते हैं यार हम बड़े क्यों हो गए। तो बस बचपन से आज तक की वो कहानी अपनी जुबानी मैं सुनाता हूं आपको। अगर पहुंचे आप तक तो मुझ तक जरूर पहुंचाना। चलो कहो कि आज, चलो कहो कि आज क्या एक वादा तुम कर पाओगे। चलो कहो कि क्या एक वादा तुम आज कर पाओगे। कुछ देर ही सही कर, पर क्या गौर से मुझे सुन पाओगे। या मैं कहूं कि मैं खुद बनकर नहीं तुम बनकर आने वाला हूं। या मैं कहूं मैं नहीं खुद तुम बनकर आने वाला हूं। इस शोर शराबे को छोड़ क्या कुछ देर खुद को सुन पाओगे। इन शोर शराबों के बीच क्या कुछ देर खुद को सुन पाओगे। चलो सुनाऊं तुम्हें तुम्हारे बचपन की दास्तां, पर क्या इन कहानी में बने किरदारों में खुद को ढूंढ पाओगे। और अगर ढूंढ लिया तो कहना तुम, चुप रह कर मन ना भरना तुम। ये पल है मिलकर हंसने का, इन पलों को गांठ न धरना तुम। पर हाँ अगर उन लम्हों को याद अगर करने से आए हंसी तुम्हें। पर हाँ अगर उन लम्हों को याद करने से आए हंसी तुम्हें। होठों पे छाए हंसी अगर, आंखों में आए नमी तुम्हें, तो बस खुलकर कह देना सब। तो बस खुलकर सब कह देना, अपने हैं सारे लोग यहाँ। कुछ तुम भी कहो कुछ मैं भी कहूँ, इस पल को चलो अब जी ले यहाँ। तो शुरू करूं? तो चलो शुरू करो। चलो याद करो, चलो याद करो उन गलियों को जहां शोर गुलो संग घूमते थे साथ खड़े जो यार वहां, और जिन संग मत मस्त हो झूमते थे। चलो याद करो, चलो याद करो उन गलियों को जहां खेल बहुत से खेले तुम। गुल्ली डंडा ले हाथों में, खिड़की दरवाजे तोड़े तुम। चलो कहो तुम्हें याद है, चलो कहो तुम्हें वो याद है। शर्मा आंटी ने डांटा था जब बॉल को लेने को देकर अंकल ने फिर फटकारा था। क्या तुम्हें वो साइकिल है जब पहली व्हीली मारी थी। हाँ गिरे थे घुटनों के बल, फिर मिट्टी उसमें लगाई थी। अरे याद तुम्हें लट्टू का खेल। लट्टू, अरे लट्टू भंवरा, आई थिंक उसे यही कहते हैं आप सब। एक लकड़ी का टुकड़ा जिसपे कील लगी होती है। उस लकड़ी को आप लकड़ी नहीं गांडीव समझते थे, खुद को अर्जुन बताते थे। उस पे जो रस्सी लपेटते थे उसे प्रत्यंचा कहते थे, और वो ब्रह्मास्त्र की तरह उसे फेंक देते थे। और जब वो धरती पे घूम रहा होता था कहते थे देख रहा है तेरे भाई को, राइट। और उसी को हाथों में उठा के फिर चक्र की तरह घुमाते थे। अरे याद तुम्हें लट्टू का खेल, याद तुम्हें लट्टू का खेल। प्रत्यंचा जिसे चढ़ाते थे, गांडीव समझ उस लकड़ी को अर्जुन संताव दिखाते थे। फिर फेंक उसे धरती पे तुम ब्रह्मास्त्र समझ इठलाते थे। हाथों में ले उस लट्टू को खुद को कृष्णा बतलाते थे। याद तुम्हें? अरे कहो कि तुम भूल गए, अरे कहो कि तुम भूल गए जब लौट के घर तुम जाते थे। कहो कि तुम भूल गए जब लौट के घर तुम जाते थे। पापा ना पहुंचे हो भगवान, बस यही दुआ तुम मांगते थे। पर ध्यान से सोचो अगर कहीं, ध्यान से सोचो अगर कहीं, क्या पापा ने मारा तुम्हें कभी। हाँ अरे ध्यान से सोचो अगर कहीं, पापा ने मारा कभी तुम्हें कभी। फिर डरते क्यों थे पापा से, क्या डांट पड़ी उनसे थी कभी। अब तो जाकर ये पता चला, अब तो जाकर ये पता चला, ये मम्मी ने खौफ बनाया था। खुद बन जाती सीधी मेरी माँ और विलेन पापा को बनाया था। पर ऐसा नहीं कि मार पड़ी पापा से मुझको कभी नहीं, बहुत पड़ी। गर्ल्स का मैं नहीं कह सकता, बट बॉयज इन द हाउस आई थिंक आप लोग इस चीज से कनेक्ट जरूर करोगे। ऐसा नहीं कि मार पड़ी पापा से मुझको कभी नहीं, बम पे खाए थे झापड़ बहुत, हाँ हाथ पड़े गालों को नहीं। चलो याद करो, अगर गिर जाते तुम कभी, अगर चोट अगर लग जाती थी, बाद में पूछेंगे कैसा है, पीटेंगे फिर वो भरपूर। होता था, हम लड़के हमारे साथ ऐसा ही होता है। पूछते बाद में है तुझे कितनी लगी है, पहले पिटाई होती थी। इज इट सो? तो चलो याद करो, याद करो वो रिमझिम बारिश,
वो रिमझिम बारिश याद तुम्हें, वो सौंधी खुशबू मिट्टी की। हाँ, वो रिमझिम बारिश याद तुम्हें, वो सौंधी खुशबू मिट्टी की। सपने वपने बकवास थे तब, चाहत होती बस पिद्दी सी, चाहत होती बस पिद्दी सी। बस यूं दीवारें तोड़ पड़ूं, बारिश में लूं मैं भीग जरा, कीचड़ में कूदूं छपक छपक, मिट्टी संग लूं मैं लौट जरा। यही होते थे सपने। चलो कहो, चलो कहो, जब घर तुम वापस लौटते थे कीचड़ से लथपथ होकर, क्या मम्मा का क्या हाल होता था और वो क्या हाल बुरा करते थे, याद है तुम्हें? चलो कहो, क्या वो मेला याद तुम्हें? अरे वो मेला याद अगर होगा जो साल में एक बार आता था, चाट समोसे गुपचुप संग चटकार बाहर सा छाता था, झूले होते थे बहुत बड़े। करेक्ट, ये वो राइड्स नहीं जो बड़े बड़े आज झूले हो रहे हैं, वहां होते थे छोटे मोटे मेले जो साल में एक बार आता था। और उन छोटे से झूले को देख के भी हमारे आंखों में चमक आ जाती थी। इधर होते थे पापा, इधर होती थी मम्मी, और हम यूं होते थे और मम्मी से कहते थे रिमेंबर। बट माँ सबकी प्यारी होती है, पर ऐसे मोमेंट पे आके वो शातिर हो जाती है। वो मंकी अपने सर पे लेती ही नहीं। पता है क्या कहती थी? झूले होते थे बहुत बड़े, पर माँ मेरी माने तब ना, कहती मुझसे पूछ रहा एक बार ये पापा से कहना। पर पागल हूं, अरे पागल हूं जो पूछूं मैं, अरे पागल हूं जो पूछूं मैं, कर डांट मुझे पड़ जाए तो, झूला उला के चक्कर में कुछ लात अगर झड़ जाए तो। पर पापा मेरे थे अद्भुत, पापा मेरे थे अद्भुत, कुछ जादू सीख के आए थे। पापा मेरे थे अद्भुत, कुछ जादू सीख के आए थे। आंखों को देख मेरी पापा कुछ गणित स्वयं लगाए थे। फिर खुद से बोले बेटा तू चल। मैंने कुछ नहीं कहा, मेरी आंखों की मासूमियत शायद। फिर बोले बेटा अब चल, तुझे झूला एक कराता हूं, अगर मन ना तेरा भरे अगर तो और झूले कराता हूं। हम हो जाते खुश थे तब, कूद नाच के झूमते थे। अब जाकर हम सोचते हैं क्यों पापा के प्यार से डरते थे। शायद थोड़ा इमोशनल हो गया, थोड़े और उत्साह भरते हैं। ओके, चलो याद करो। अरे याद करो वो नदी और नदी का किनारा और वो रेत। याद करो वो नदी का तट, याद करो वो नदी का तट। जब रेत महल हम बनाते थे, कुछ राजमहल, कभी सुरंग बने, कभी शिवलिंग उसे बनाते थे। अरे कहो कि क्या तुमने पतंग बुने, अरे कहो कि तुमने पतंग बुने, हाथों से खुद धागे बांधे, फिर जोड़ के कड़ियां मांझे से दूर गगन उसको सांधे। और कहो कि कागज की कश्ती, अरे कहो कि कागज की कश्ती बिन चप्पू जिसे चलाते थे, बारिश आते ही चमक उठे, बड़े चाव से उसे बनाते थे। पर अब क्या हुआ, बड़े हो गए हम, जिंदगी की जद्दोजहद में हम इस तरह हो चुके हैं कि हम वो सारी चीजें भूल चुके हैं, या फिर उन्हें रो रहे हैं, बस याद कर रहे हैं। शायद अपने बच्चों को देख के सोचते होंगे कि यार हमारा बचपन ऐसा था। ऐसे लोगों के लिए ना एक शेर मैंने लिखा था कि जिद करूं या रो पड़ूं ये सोचता था मैं कभी, कि जिद करूं या रो पड़ूं ये सोचता था मैं कभी, बस बोल कर मिल जाता था वो दिन गजब के थे कभी। बचपन तो जाता बीत है और उम्र ढल भी जाती है, काश वो दिन लौट कर मिल जाए फिर मुझसे यहीं, काश वो दिन लौट कर फिर मिल जाए फिर मुझसे यहीं। पर क्या ये सही है? शायद नहीं। बचपन का होना जरूरी था, बचपन का जाना भी जरूरी था, इस उम्र के पड़ाव में आना भी जरूरी है, और इस उम्र के पड़ाव के साथ जीना भी जरूरी है। तो बचपन को याद करके रोना नहीं, इसके साथ चलना है, पर अपने मुस्कान को दांव पे रखकर नहीं। एक और शेर मैंने ऐसे लोगों पे लिखा था कि जिंदगी के मायने कुछ समझ मुझको आ रहे, कि जिंदगी के मायने कुछ समझ मुझको आ रहे, जब कंधे मेरे बोझ से हैं थोड़े झुकते जा रहे। कि जिंदगी के मायने कुछ समझ मुझको आ रहे, जब कंधे मेरे बोझ से है थोड़े झुकते जा रहे। तब एक सिक्का मिल गया तो जश्न होता था बहुत, अब मिल गया है सब कुछ, फिर कुछ और ढूंढते जा रहे। कुछ क्या सीखा हमें? बचपन के साथ जीना है, बचपन को याद करना है, या बचपन को वापस लाना है। इस बार एक छोटी सी कविता जो मैंने लास्ट लिखी थी वो मैं आपको सुनाने जा रहा हूं। आई थिंक इसके साथ में ये कविता अंत करूंगा। पर याद रखो ये बात मेरी, पर याद रखो ये बात मेरी, बचपन को ना खो जाना तुम, लड़ना तेरी फितरत है तो हर पल को भी मुस्काना तुम। ये तुम ही थे जो जिए गजब,
ये तुम्हें थे जो जिए गजब बचपन में जोड़ी याद कहीं, फिर याद उन्हें बस करो नहीं, बचपन को वापस जियो यहीं। चलो वापस से भीगो यूं तुम बारिश, चलो वापस से भीगो तुम यूं बारिश में, कीचड़ संग गिरो, फिर ले गुल्ली डंडा को तुम कंचों के संग गलियों में फिरो। हाँ रोज नहीं कर सकते तुम, पता है मुझे, हाँ रोज नहीं कर सकते तुम, पर एक दिन तो अपने बांट लो। हाँ रोज नहीं कर पाओगे पर एक दिन तो बांट लो तुम अपने, मुस्कान अधरों पे लाने को वापस जी लो बचपन अपने। और बहुत सी यादें साथ मेरी, और बहुत सी यादें साथ मेरी, याद वो बचपन का हर पल, चाहूं इस पे महाकाव्य लिखूं पर समय का मुझको है बंधन। तो लेता हूं विश्राम यहां, तो लेता हूं विश्राम यहां, कुछ मैं भी तो आरंभ करूं। अरे बचपन के जैसे चीख पड़ूं, यारों के संग हुड़दंग करूं, तुम भी लो अपने हाथ उठा। आई एम टॉकिंग टू एवरीवन ओवर हियर। तुम भी लो अपने हाथ उठा, बच्चों से पीछे क्यों हो भला, बोलो बचपन तो जिंदा है, लो चीख पड़ो एक संग तो जरा। थैंक यू सो मच, यू बीन द ग्रेट ऑडियंस। रुला दिया पगले। Very, very well written. Very, very well written.